हाय गाइस, आज मैं बहुत ही गवार फील कर रही हूँ बिकॉज आई हैव नेवर यूज्ड अ कॉफ़ी मशीन. दिस कॉफ़ी मशीन मैंने थोड़ा सा यूट्यूब का सहारा लिया. लेट्स सी. ओके, we're supposed to fill this. What is this? Coffee? This is the coffee. You're supposed to put it here. पर ये तो बंद है, ये कैसे जाएगा? So apparently you're supposed to just drop this here. Okay. And close the lid. Switch it on. ये तो फिट ही नहीं रहा है भाई साहब. क्या हुआ? ऐसे पकड़ लूँगी, गवार कहीं की. So there are 2 buttons here. कौन सा प्रेस करना है? हुआ guys. अबे नहीं आया भैंस के यहाँ. Oh my gosh, it scared me guys. ये कॉफी पीने लायक है या नहीं? I'm not sure. Very espresso. मुझे स्मेल से ही अजीब लग रहा है. Okay, anyway, I used the coffee machine. मुझे आ गया कैसे यूज करना है. एक दफा ट्राई ही कर लेते हैं.